चिल्ड हो जाएगी। टेस्ट करते हैं काम करता है कि नहीं। अभी इस कैन का टेम्परेचर 23 डिग्री के राउंड है। अब एक प्रोसेस है कि मुझे इसमें बर्फ डालनी पड़ेगी बहुत सारी। इतनी आइस में डाल चुका हूँ। मेन मैजिक यहाँ पर है, मैं कैन को ऐसे अटैच कर दूंगा और इसको ऐसे रख देता हूँ। और अब पता क्या होगा, इसको बंद करने के बाद मैं ऑन अगर करूंगा इसको ऐसे, तो कैन ऐसे घूमेगी। अब 60 सेकेंड वेट करते हैं। 60 सेकेंड हो गए, रोक देता हूँ। अब चेक करते हैं कि कैन ठंडी हुई है कि नहीं। ओके, छूने में तो बहुत ठंडी लग रही है। टेम्परेचर चेक करते हैं, 14.3 डिग्री पे आ गया भाई। क्या पता बाहर से ठंडा हो, पी के देखते हैं। नो डाउट इसने कैन ठंडी कर दी, लेकिन 5,700 रुपये के हिसाब से बिल्ड क्वालिटी बेकार है। और इससे अच्छा तो यार मैं नॉर्मली ठंडा कर लेता।